अगर आपको हंसी नहीं आई तो मैं आपको 100 रुपए दूंगा, लेकिन गारंटी है आप हंसोगे जरूर। एक दिन टीचर क्लास में आए और बोले, बच्चों हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, क्योंकि मदद करने से हमें सुकून मिलता है। तभी पिंकी खड़ी होकर बोली, सर मेरा भाई तो कभी किसी की मदद नहीं करता। टीचर ने पूछा, बेटा कैसे? पिंकी बोली, सर जब भी कोई उससे कॉपी या पेन मांगता है तो वो मना कर देता है। टीचर बोले, बेटा कल अपने भाई को मेरे पास लेकर आना। अगले दिन पिंकी अपने भाई सोनू को लेकर आई और बोली, सर यही है मेरा भाई। टीचर ने सोनू से पूछा, बेटा तुम दूसरों की मदद क्यों नहीं करते? सोनू बोला, सर मैं मदद करता हूँ, लेकिन जरूरी नहीं कि हर बार वही मदद हो जो लोग चाहते हैं। टीचर बोले, अच्छा तो हमें फर्क बताओ कि मदद क्या होती है और मना करना क्या होता है। लेकिन उससे पहले क्रिकेटर्स को तो सब लाइक करते हैं, आज एक लाइक हमारे आर्मी जवान के लिए भी कर दो और कमेंट में इंडिया लिखो। अब ध्यान से सुनो। सोनू बोला, सर अगर कोई डूब रहा हो और हम उसे बचा लें तो ये मदद